ये छोटा सा परिंदा, मगर उसका अंडा नाकाबिले यकीन। कीवी बर्ड का अंडा इसके जिस्म के साइज के मुकाबले में दुनिया के सबसे बड़े अंडों में शुमार होता है। एक मादा कीवी का अंडा इसके जिस्मानी वजन का तकरीबन 20% तक हो सकता है। अंडा देने से पहले मादा कीवी कई दिन तक तकरीबन खाना छोड़ देती है, क्योंकि अंडा इसके जिस्म में बहुत ज्यादा जगह ले लेता है। और सबसे दिलचस्प बात, ज्यादातर परिंदों में मादा अंडे सीती है, लेकिन कीवी में नर मेल कीवी तकरीबन 70 से 80 दिन तक अंडे की हिफाजत और इंक्यूबेशन करता है। जब बच्चा निकलता है तो वो काफी मजबूत होता है।